Question number 81. If three dices are thrown together, then the number of ways in which the sum of the numbers appearing on the dice is 10 is equal to. This is a direct application of multinomial theorem. The number of ways in which this particular task can be done is equal to coefficient of x raised to power 10 in. अगर मैं सिंगल डाई के थ्रू के आउटकम्स को x की पावर में रखता हूं, यानी कि x की पावर 1 प्लस x की पावर 2 प्लस x की पावर 3 प्लस x की पावर 4 प्लस x की पावर 5 प्लस x की पावर 6, ये तो एक डाई के आउटकम होंगे. मैंने थ्रो किए हैं तीन डाई, सो इसकी पावर आ जाएगी 3. दिस विल बी इक्वल टू कोएफिशिएंट ऑफ x की पावर 10 इन. अगर मैं x कॉमन लेता हूं तो बाहर x क्यूब आएगा. इट विल बी 1 प्लस x प्लस x स्क्वायर so on till x की पावर 5, yes, का होल क्यूब, यानी कि कोएफिशिएंट ऑफ x की पावर 7 इन. अब ये जीपी का सम लिखा हुआ है, a इनटू r रेज टू पावर n माइनस 1 अपॉन r माइनस 1. a की वैल्यू 1 है, r की वैल्यू है x, सो दिस विल बी 1 माइनस r रेज टू पावर n अपॉन 1 माइनस x की पावर 3 आएगा डिनोमिनेटर में, उसको मैं लिख लेता हूं 1 माइनस एक्स की पावर माइनस 3. ओके, सो दिस इज कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर 7 इन. यहां से मेरे पास आएगा 1 माइनस 3 एक्स की पावर 6. नेक्स्ट टर्म में एक्स की पावर 12 होगा, वहां से एक्स की पावर 7 का कोएफिशिएंट नहीं आने वाला. इनटू 1 प्लस 3 सी 1 एक्स प्लस 4 सी 2 एक्स स्क्वायर प्लस सो ऑन टिल 9 सी 7 एक्स की पावर 7 एंड सो ऑन टिल इंफिनिटी. So this is the required expression. 1 into 9c7 आएगा पहले तो, minus 3 into आएगा x की पावर 6 already covered है, तो x की पावर 1 यानी कि 3c1. So this will be equal to 9c7 की value 36 होती है. This is 3 into 3, that is 9. Answer आ गया 27. Okay, so there are 27 ways in which this can be done. Fine, option number 2 is the right choice. Let us move on to 82. Question number 82 says that if Z1, Z2 and Z3 are the vertices of an equilateral triangle ABC such that modulus of Z1 minus iota is equal to modulus of Z2 minus iota is equal to modulus of Z3 minus iota, then modulus of Z1 plus Z2 plus Z3 is equal to what? अगर मेरे पास Z1 minus iota, Z2 minus iota और Z3 minus iota का mod same है, इसका मतलब iota एक ऐसा point है जो तीनों vertices से equal distance पे है, and that particular point is the circumcenter. Equilateral triangle होने का फायदा यह है कि circumcentric centroid होता है, तो Z1 plus Z2 plus Z3 divide by 3 will be iota, yes, तो Z1 plus Z2 plus Z3 कितना आ गया, 3 iota, yes, तो इसका modulus कितना हो जाएगा, modulus of Z1 plus Z2 plus Z3, obviously it will be 3, okay, so that means option number 3 is the right choice. Question number 83. If the equation x square plus a mod x plus a plus 1 into x square plus a plus 1 mod x plus a is equal to 0 has no real root, then the range of values of a is. This is a single line question. I can write x square as mod x ka square. So mod x ka square plus a mod x plus a plus 1 into mod x ka square plus a plus 1 mod x plus a is equal to 0. इसका कोई भी real root नहीं चाहिए मुझे. Looking at the options, पहले option में minus 1 से 1, दूसरे option से सारे negative real number, third option में सारे positive real number, fourth option में minus 1 से 0. अगर मैं यहाँ पे a positive ले लेता हूँ, यानि कि a belongs to the interval 0 to infinity, mod x is already positive or equal to 0, yes. So, पूरे का पूरा first bracket हमेशा positive रहेगा, because it is 1 plus some positive number. Second expression भी हमेशा positive रहेगा, because it is a plus some positive number. पहला expression भी positive, दूसरा भी positive. तो क्या इनका product का भी 0 हो सकता है? नहीं. That means, this is my solution. All the positive values of a satisfy that there is no solution of any of the quadratic equations present over there. Okay? So, we have option number 3 as the right choice. Let us move on to 84 now. The number of positive integral solutions of x, y, z ka product is equal to 330.
एक्स वाई जेड का प्रोडक्ट है 3 इंटू 11 इंटू 2 इंटू 5, यस। अगर x में 2 की पार a आती है, y में 2 की पार b आती है, z में 2 की पार c आती है, तो a प्लस b प्लस c विल बी इक्वल टू 2 की पावर 1 ऑन द राइट हैंड साइड। इसके कितने सॉल्यूशन हैं? 1 प्लस 2c2 यानी कि 3c2 यानी कि 3। 3 सॉल्यूशन 2 के लिए, 3 सॉल्यूशन 3 के लिए, 3 सॉल्यूशन 5 के लिए, 3 सॉल्यूशन 11 के लिए। 3 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 3, दीज आर द टोटल नंबर ऑफ पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशंस, दैट इज 3 पावर 4। वैल्यू होती है इसकी 81। दैट मींस ऑप्शन नंबर 3 इज द राइट चॉइस। ओके, लेट अस मूव ऑन टू 85। क्वेश्चन नंबर 85, इफ 1 लाइज बिटवीन द रूट्स ऑफ वाई स्क्वायर माइनस एम वाई प्लस 1 इज इक्वल टू 0 एंड बॉक्स एक्स डिनोट्स द इंटीग्रल पार्ट ऑफ एक्स, देन 4 मॉड एक्स अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस 16 होल की पावर एम का ग्रेटेस्ट इंटीजर वेयर एक्स बिलोंग्स टू आर इज इक्वल टू। अगर इसमें 1 इसके रूट के अंदर लाई करता है तो एफ ऑफ 1 नेगेटिव होगा। एफ ऑफ 1 नेगेटिव करते ही मेरे पास कंडीशन आएगी 1 माइनस एम प्लस 1 लेस देन 0 यानी कि एम ग्रेटर देन 2। एम बिलोंग्स टू 2 टू इंफिनिटी, एम की रेंज आ गई मेरे पास। अब मेरे पास 4 मॉड एक्स अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस 16 होल की पावर एम का ग्रेटेस्ट इंटीजर निकालना है। 4 मॉड एक्स, एक्स स्क्वायर को मॉड एक्स का स्क्वायर लिख सकते हैं, प्लस 16 इज इक्वल टू वाई। अगर मैं इसकी वैल्यू वाई ले लेता हूं तो यहां से मॉड एक्स स्क्वायर वाई माइनस 4 मॉड एक्स प्लस 16 वाई इज इक्वल टू 0 आ जाएगा। यहां से मॉड एक्स बिलोंग्स टू रियल, सो डी ग्रेटर देन इक्वल टू 0। वहां से वाई की वैल्यूज आएंगी माइनस 1 बाय 2 से 1 बाय 2, बट अगेन इट इज मॉड एक्स सो इट कैन नॉट बी नेगेटिव, सो y अल्टीमेटली बिलोंग्स टू 0 से हाफ। ये ब्रैकेट 0 से हाफ के बीच में, कोई भी नंबर 0 टू हाफ उसकी पावर कोई भी नंबर m जो कि 2 टू इंफिनिटी है इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर, यानी कि एक फ्रैक्शन की हायर पावर, ऑब्वियसली इट विल बी अ स्मॉलर फ्रैक्शन। 1 बाय 2 की पावर 2 होता है 1 बाय 4, 1 बाय 2 की पावर 3 होता है 1 बाय 8, तो वैल्यू 0 की टुवर्ड्स मूव करती जाएगी, द ग्रेटेस्ट इंटीजर विल बी इक्वल टू 0। सो आंसर ऑफ दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन कम्स आउट टू बी 0, ऑप्शन नंबर 2 गोज करेक्ट। ओके, लेट अस मूव ऑन टू 86।